हेलो गाइस। आज का डे है सैटरडे और अभी टाइम हो रहा है आपका 5:46। तो मैं 4 बजे तक एक राइड सेट किया था जो कि था मेरा मोहल्ला से 11 नंबर हमद मंचूरियन से, और उनको आना था इको पार्क गेट नंबर 4 के पास। तो मैं उनको ला कर छोड़ दिया हूँ और यहाँ पे बैठा हूँ कि नेक्स्ट राइड कब मिलेगा मुझे घर का। तो मैं घर जाऊँगा और राइड का स्क्रीनशॉट दोनों डाल दूँगा, आप लोग देख लेना। टोटल डिस्टेंस था 22 किलोमीटर और मेरा टाइम लगा 1 घंटा 10 मिनट लेके आने में। और यहाँ पे राइड बज रहा है थोड़ा 100 तक मारना है। ये नेट तो लंबा राइड जो कि मेरे घर तक जाए। जैसे चांदनी जाएगा तो चांदनी में मुझे काम है, देखते हैं कहाँ का मिलता है कहाँ का नहीं मिलता है। ये देखो ये इको पार्क गेट नंबर 4 वाला रास्ता है और मुझे एक राइड मिल गया है जो कि मिला है रैपिडो से। वो जाएगा हावड़ा स्टेशन। 190 रुपीज़ फेयर दिखा रहा। ये देखिए यही राइड है, प्रसाद नाम का कोई बंदा है और मैं उसको जा रहा हूँ पिक करने। करके मिलता आप लोग से। तब तक आप लोग मेरा वीडियो देखें और अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर बाइक आप लोग अपना 2.2 किलोमीटर डाल दिया क्या है भाई एकदम सो जाएगा। बेटे खाना खा लेगा ऐसा बेटे ऐसे ही घर जवाना चाहिए। होता है रास्ता भाई साहब। यहाँ पर लेना है राइट टर्न, पूरा राइड घूमना है। तो मैं घूम रहा हूँ अब मुझे जाना है स्ट्रेट। यहाँ पे भी काम चल रहा शायद, कोई बड़ा अपार्टमेंट बन रहा है यहाँ पे। वीडियो में आप लोग